कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम टू माय सेकंड ब्लॉग इन यूट्यूब चैनल। तो यार आपको मैंने पिछले ब्लॉग में बताया था कि हम अपनी बाइक वगैरह धोएंगे, वॉश वगैरह करेंगे, इसे एक दो काम चलाने। तो पिछले ब्लॉग में तो हमने अपने क्या कहते हैं उसे इंडिकेटर उतार लिए थे। तो आज के इस ब्लॉग में बाइक धो रहे, इंजन ऑयल वगैरह चेंज कराएंगे। तो अभी हमने स्टार्ट की हुई है बाइक धोना, आपको अभी दिखाते हैं। ये तो ये बाइक धो रहे हैं। अभी हम आपको टाइम लैप्स दिखाते हैं अपनी बाइक वॉश करने का। हमने पानी में जाना शुरू कर दिया अपनी बाइक को। तो देखें आप ज़रा बाइक हमारी आखिरी रह गई थी, हमारा काम ही रह गया था बस बाइक का। तो हमने जल्दी से काम कराया अपनी बाइक का और जल्दी से आन की और चले गए। तो किक वगैरह मार के हमने बस अपनी बाइक को स्टार्ट किया और चले गए, उन्हें बाय बाय कर।